ये देखो बच्चों, ये है ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में रेलगाड़ी कहते हैं। रेलगाड़ी पटरियों पर चलने वाला सबसे आम परिवहन साधन है। ये देखो बच्चों, ये है मेट्रो ट्रेन। मेट्रो ट्रेन को हिंदी में मेट्रो रेल कहते हैं। मेट्रो रेल शहरों में तेज और सुरक्षित यात्रा के लिए होती है। ये देखो बच्चों, ये है बुलेट ट्रेन। बुलेट ट्रेन को हिंदी में बुलेट रेल कहते हैं। बुलेट ट्रेन बहुत तेज गति से चलने वाली आधुनिक रेल है। ये देखो बच्चों, यह है पैसेंजर ट्रेन। पैसेंजर ट्रेन को हिंदी में यात्री रेलगाड़ी कहते हैं। यात्री ट्रेन हर छोटे बड़े स्टेशन पर रुकती है। ये देखो बच्चों, यह है एक्सप्रेस ट्रेन। एक्सप्रेस ट्रेन को हिंदी में द्रुतगामी रेल कहते हैं। एक्सप्रेस ट्रेन कम स्टेशनों पर रुककर तेज चलती है। ये देखो बच्चों, यह है लोकल ट्रेन। लोकल ट्रेन को हिंदी में स्थानीय रेल कहते हैं। लोकल ट्रेन रोजाना यात्रा के लिए उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, यह है फ्रेट ट्रेन। फ्रेट ट्रेन को हिंदी में मालवाहक रेल कहते हैं। फ्रेट ट्रेन भारी माल एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। ये देखो बच्चों, यह है मोनोरेल। मोनोरेल को हिंदी में मोनोरेल कहते हैं। मोनोरेल एक ही पटरी पर चलने वाली रेल है। ये देखो बच्चों, यह है ट्रैम। ट्रैम को हिंदी में ट्रैम रेल कहते हैं। ट्रैम रेल शहर की सड़कों पर चलने वाली रेल होती है। ये देखो बच्चों, यह है डीजल ट्रेन। डीजल ट्रेन को हिंदी में डीजल रेल कहते हैं। डीजल ट्रेन डीजल इंजन से चलती है। ये देखो बच्चों, यह है इलेक्ट्रिक ट्रेन। इलेक्ट्रिक ट्रेन को हिंदी में विद्युत रेल कहते हैं। इलेक्ट्रिक ट्रेन बिजली से चलने वाली रेल है। अब देखो बच्चों, यह है राजधानी एक्सप्रेस। राजधानी एक्सप्रेस को हिंदी में राजधानी रेल कहते हैं। राजधानी एक्सप्रेस बड़े शहरों को राजधानी से जोड़ती है। ये देखो बच्चों, यह है शताब्दी एक्सप्रेस। शताब्दी एक्सप्रेस को हिंदी में शताब्दी रेल कहते हैं। शताब्दी एक्सप्रेस तेज और आरामदायक दिन की ट्रेन है। अब देखो बच्चों, यह है वंदे भारत। वंदे भारत को हिंदी में वंदे भारत ट्रेन कहते हैं। वंदे भारत की आधुनिक तेज ट्रेन है। ये देखो बच्चों, यह है इंटरसिटी ट्रेन। इंटरसिटी ट्रेन को हिंदी में अंतः शहरी रेल कहते हैं। इंटरसिटी ट्रेन दो शहरों के बीच चलती है। अब ये देखो बच्चों, यह है लग्जरी ट्रेन। लग्जरी ट्रेन को हिंदी में विलासिता रेल कहते हैं। लग्जरी ट्रेन आराम और पर्यटन के लिए होती है। ये देखो बच्चों, तो ये सबर्बन ट्रेन। सबर्बन ट्रेन को हिंदी में उपनगरीय रेल कहते हैं। उपनगरीय ट्रेन शहर और आसपास के इलाकों को जोड़ती है।